दोस्तों आज हम इस कॉफ सिरप को देखने वाला हूँ माइक्रोस्कोप में, जो कि एक हफ्ता पहले एक्सपायरी हो चुका है। पहले मैं ड्रॉप से मदद से 2 बूंद लेके स्लाइड्स के ऊपर रखता हूँ। उसके बाद स्लाइड्स माइक्रोस्कोप लेंस के नीचे सही से फिट करता हूँ, सही से देख पाए। उसके बाद जो देखा आप सोच भी नहीं सकते। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर रखिए। और 40x पर देखा तो ऐसे दिखा जाता है, उसके बाद 100x पर देखा तो ऐसे ही दिखा जाता है, लास्ट में 400x पर देखा तो ऐसे ही देखा जाता है। थैंक यू।